क्यों रे डॉक्टर? अरे मैडम, क्या मैडम, कैसी दवाई दी तू ना? मेरे पूरे 3,335 रुपए वापस कर, अभी वापस कर। अरे मैडम थोड़ा रुको, हो जाएगा आराम। कब हो जाएगा आराम? जब मैं गंजी हो जाऊंगी। तेरी दवाई से जरा सा भी हेयर फॉल नहीं रुका। अरे कंपाउंडर, कंपाउंडर भला एसपी को बुला ले, पैसे तो मैं लेकर जाऊंगी। अच्छा आप एक हफ्ते की दवाई और खाओ। खा लूंगी, गारंटी ले। अगर एक हफ्ते में मेरा हेयर फॉल नहीं रुका तो अपनी खोपड़ी के आधे बाल उतार कर मेरी खोपड़ी पे चिपकाएगा। ऐसी कोई पॉलिसी नहीं। तेरी पॉलिसी का सिंगाड़ा फोड़ू। पैसे दे, मेरे पैसे दे।